अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मुजीब अल हसन और आप लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ अपने इस यूट्यूब के चैनल पर। आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे विल्मर श्वाबे कंपनी की नाइजिलीन होम्योपैथिक ड्रॉप्स के हवाले से। नाइजिलीन होम्योपैथिक ड्रॉप्स नोज़ल एनर्जी की कंडीशन, फ्लू की कंडीशन या फिर कफ की प्रॉब्लम के लिए काफ़ी ज़्यादा सूटेबल मेडिसिन है। ये होम्योपैथिक ड्रॉप्स एक्यूट कंडीशंस के अंदर भी इस्तेमाल कराई जाती हैं और इसके अलावा क्रॉनिक कंडीशंस के अंदर भी इस्तेमाल कराई जाती हैं। इस वीडियो में हम इस होम्योपैथिक मेडिसिन के रिलेटेड और कफ की कंडीशन के हवाले से डिटेल से डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ बेल आइकन की घंटी को लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में आपको मिलती रहें। अपने ट्रीटमेंट के हवाले से अगर आप मेरे साथ रब्ता करना चाहते हैं तो फ़ीस पे करने के बाद आप व्हाट्सएप के ऊपर इस दिए गए नंबर पर मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा फ़िज़िकली चेकअप के हवाले से अगर आप अपने ट्रीटमेंट के लिए आना चाहते हैं तो हमारे क्लिनिक का एड्रेस यहाँ पर नीचे आपको शो हो रहा होगा। नाइजिलीन होम्योपैथिक ड्रॉप्स जो कि नज़ला ज़ुकाम, फ्लू की कंडीशन के हवाले से काफ़ी ज़्यादा सूटेबल रहती हैं। सर्दियों के मौसम में क्योंकि फ्लू की प्रॉब्लम या खांसी की प्रॉब्लम ये काफ़ी ज़्यादा आम पाई जा रही होती है। ये प्रॉब्लम छोटे बच्चों में काफ़ी ज़्यादा देखने मिलती है, इसी तरह से बड़ी उम्र के अफराद में भी ये प्रॉब्लम पाई जा रही होती है। अब छोटे बच्चों में ये प्रॉब्लम इसलिए पाई जा रही होती है, एक तो वो अपने फेस को कवर नहीं करते और बाहर खेलते कूदते रहते हैं ठंडी आबो हवा के अंदर, या स्कूल में जो उनके साथ अफेक्टेड बच्चे होते हैं उनके बॉडी टच में आने की वजह से या इसके अलावा उनके आसपास बैठने की वजह से भी उनको ये प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। और बड़ी उम्र के अफराद में भी सेम इसी तरह की ही पॉइंट्स पाए जा रहे होते हैं कि वो अपनी केयर नहीं कर पा रहे होते, जिस बेस पे उनको ये प्रॉब्लम स्टार्ट होती है। अब जब भी खांसी वगैरह स्टार्ट होती है तो उस ड्यूरेशन में साथ गले में खराश की प्रॉब्लम या गले में हल्का हल्का दर्द फील होने लग पड़ता है। सम टाइम सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ रहा होता है। कोई भी ठंडी चीज़ या ऑयली चीज़ या घी वाली चीज़ जब खाई जाएगी तो उससे जो ये प्रॉब्लम पाई जा रही होती है खांसी की या फ्लू की, इसमें मज़ीद शिद्दत देखने मिलती है। सम टाइम साथ हेडेक की प्रॉब्लम, सर दर्द की कैफियत भी स्टार्ट हो जाती है। या जिन बच्चों का या बड़ी उम्र के अफराद का इम्यून सिस्टम काफ़ी ज़्यादा वीक होता है तो उनको साथ बुखार की कैफियत भी शुरू हो जाती है। अब ये जितनी भी कंडीशंस मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, चाहे ये प्रॉब्लम एक्यूट पाई जा रही हूँ कि मतलब आपको फ़ौरन से स्टार्ट हुई हूँ, या क्रॉनिक कंडीशंस हो कि मतलब लंबे समय से ही आप इस तरह की जो कैफियत हो उनका सामना कर रहे हों, तो इस मेडिसिन को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब डिस्कस करते हैं कि एक्यूट कंडीशंस के अंदर इस मेडिसिन को आपने कैसे इस्तेमाल करना होगा। जब भी आपकी जो कैफियत हों वो अचानक से स्टार्ट हुई हों या कुछ ही दिन हुए हों आपकी कैफियत को स्टार्ट हुए हुए, तो उस ड्यूरेशन में आपने इस मेडिसिन के 20 ड्रॉप सुबह के टाइम, 20 ड्रॉप दिन के टाइम और 20 ड्रॉप शाम के टाइम, 3 टाइम आपने ये इस्तेमाल करने होंगे। ये जो खुराक है ये बड़ी उम्र के अफराद की मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। अब छोटे बच्चों में आपने एक्यूट कंडीशंस के अंदर इस मेडिसिन के 10 ड्रॉप सुबह, 10 दिन को और 10 ड्रॉप शाम के टाइम देने होंगे। अगर तो क्रॉनिक कंडीशंस हो कि मतलब आपको तकरीबन 2-3 हफ्ते हो गए हों और ये प्रॉब्लम स्टार्ट हुई हुई हो या महीने हो गए हों इस तरह की कैफियत को फेस करते हुए, तो फिर उस ड्यूरेशन में इस मेडिसिन के आपने 15 ड्रॉप सुबह, 15 दिन को और 15 शाम के टाइम इस्तेमाल करने हैं। और बच्चों में आपने 5 ड्रॉप सुबह, 5 दिन को और 5 शाम को इस्तेमाल कराने होंगे, लेकिन क्रॉनिक कंडीशंस के अंदर। ये दोनों डिफरेंस यहाँ पर मैंने आपके साथ वाज़ेह तौर पर शेयर कर दिए हैं। इस मेडिसिन के इस्तेमाल से जो आपकी खांसी की प्रॉब्लम हो, चाहे वो खुश्क खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो या गले में साथ खराश की प्रॉब्लम पाई जा रही हो, ये तमाम तर जो कैफियत होंगी इनमें आपको बेहतरी महसूस होने लग पड़ेगी। अब आपने कोशिश ये करनी होगी कि मेडिसिन के ड्यूरेशन में दही, अचार, करारे चावल, गोश्त, चाहे छोटा हो, दरमियाना हो, बड़ा हो, तमाम तर गोश्त की अक़साम से परहेज़ करना है और लस्सी वगैरह का इस्तेमाल भी नहीं करना है या ठंडी चीज़ों से लाज़मन परहेज़ करना होगा। पीने के लिए नीम गर्म पानी लाज़मन इस्तेमाल करना है और रात को डेली बेसिस पे आपने कहवा इस्तेमाल करना होगा। अब जब आप इन चीज़ों को भी फॉलो करेंगे तो मेडिसिन अपना रिज़ल्ट साथ दे रही होती है और आप जल्द से जल्द शिफ़ायाब हो जाएँगे। उम्मीद है आज की वीडियो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। कोई भी क्वेश्चन हुआ इस होम्योपैथिक मेडिसिन के हवाले से तो आप कमेंट्स के अंदर पूछ सकते हैं। इसके अलावा
अगर आप अपने ट्रीटमेंट के हवाले से मेरे साथ रब्ता करना चाहते हैं तो फीस पे करने के बाद आप व्हाट्सएप के ऊपर इस दिए गए नंबर पर मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपने ट्रीटमेंट के हवाले से फ़िज़िकली चेकअप कराना चाहते हैं तो हमारे क्लिनिक का एड्रेस यहाँ पर नीचे आपको शो हो रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह।